तेज हवा से सांप का अंडा पेड़ से नीचे गिर जाता है। ज्यादा गर्मी की वजह से उसी अंडा से सांप का छोटे छोटे बच्चे बाहर निकलते हैं। बच्चे भूख से इधर उधर घूमने लगते हैं। तभी वहां पर एक तोता आती है। तोता सांप के बच्चों को भूखे हुए हालत में देखकर तालाब से बहुत सारा मछली पकड़ कर लाती है और सभी बच्चों को खाने को दे देती है। सांप के बच्चे मछली को खाने लगते हैं और अपना पेट भर लेते हैं। फिर एक दिन सांप अपने बच्चों को खोजते हुए आ रहा होता है। सांप तोता को अपने बच्चों के पास देखता है तो तुरंत तोता के ऊपर हमला कर देता है, जिससे तोता वहीं पर मर जाती है। सांप अपने सभी बच्चों को अपने साथ लेकर चला जाता है। तभी रास्ते में सांप के बच्चे रोने लगते हैं क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।